इनकी अहमियत जो है उसको आप इस तरह से आप देखें कि अगस्त 2019 के बाद जो है ये पहली मरतबा है कि यहाँ पर पार्लियामेंट के इलेक्शन हो रहे हैं उसके साथ साथ 2019 में बीजेपी ने तमाम सीटों पे उस वक्त उम्मीदवार उतारे थे इस बार अब होम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि हम पहले लोगों के दिल जीतेंगे और फिर जो है उम्मीदवार खड़ा करेंगे तो इसका सीधा ये मतलब है कि वो लोगों के दिल जीत नहीं पाए कि 2019 के फैसला फासला जो है उससे लोग ज़्यादा नाराज हुए उनसे ज़्यादा दूर हुए और अब हमारी कोशिश ये रहेगी कि हमारे जो तीन उम्मीदवार हैं साउथ कश्मीर से सेंट्रल कश्मीर से नॉर्थ कश्मीर से, से कि हम ज़्यादातर जो वोटर हैं उनको अपने तरफ लाने में जो है कामयाब हो जाए